Good evening and my pronouns to all who are watching live on Spick McKay's YouTube channel. Today we are indeed and privileged to have two very beautiful and talented award-winning actors with us, Rajit Kapoorji and Pallavi Joshiji. I welcome Rajit Kapoorji and Pallavi Joshiji on board. Hello, hello, everybody. Namaste, hello, Rajiji. Everybody. Namaste, Pallaviji. Namaste. Welcome, welcome on the show. And I hand over the mic to Nikhil and Pratyaksha, our very talented young volunteers from Spick McKay. Nikhil and Pratyaksha. Thank you. Thank you, ma'am. Welcome, Rajit sir and Pallavi, ma'am. मैं आपका Spick McKay की तरफ से हार्दिक स्वागत करता हूँ आज के हमारे इस लाइव सेशन में. Lovely being here. थैंक यू मैम. मैं आप सभी का आप दोनों का थोड़ा सा शॉर्ट बायो आपके बीच रखूंगा, हम सभी के बीच रखूंगा. पहले मैं रजत सर के बारे में आप सभी को थोड़ा सा बता दूं. रजत कपूर इज अ मल्टी अवार्ड विनिंग इंडियन एक्टर रिकॉग्नाइज्ड फॉर हिज एक्सटेंसिव वर्क इन फिल्म, टेलीविजन एंड ऑन स्टेज. ही इज ऑल्सो एन एक्टिव स्टेज प्रोड्यूसर एंड डायरेक्टर. हिज मेटोडिक राइज टू फेम केम विद दैट पॉपुलर टेलीविजन डिटेक्टिव शो ब्योमकेश बख्शी 1992. Directed by Basu Chatterjee. Shortly after his silver screen debut, it was in Sojat Ka Satwa Ghoda, directed by master Indian filmmaker Sam Benegal, which won Best Feature Film in Hindi and the 1993 National Film Award. This was followed by many more national international awards. His talent were acknowledged when he starred as Mahatma Gandhi in Sam Benegal, The Making of the Mahatma in 1996, for which he received the National Award for Best Actor in 1995. After a 15 years break, from television, Kapoor was seen on television screen Sam Benegal's Mangon Opus Samvidhanam, The Making of the Constitution. Kapoor has been acting and directing on stage production more than 35 years and is a co-founder of Red Production, which has produced many good English plays. And abhi sir ki bahut hi achhi recently movie bhi aayi hai, Razi hai, Uri hai, kafi sari movies mein sir ne part kiya hai aur hum sabhi ko kafi sare abhinay ke beech sir ne manmohit kiya hai. Ab main request karunga Pratyaksha se. प्रत्यक्षा प्लीज पल्लवी मैम के बारे में आप थोड़ा सा डिस्क्राइब करें. प्रत्यक्षा, थैंक यू सो मच निखिल. फर्स्टली वी आर एक्सट्रीमली ग्रेटफुल टू द बोथ ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अस टुडे. सो आई विल बी रीडिंग पल्लवी मैम्स बायो. पल्लवी जोशी स्टार्टेड हर करियर एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट इन द अर्ली 70s एंड हैज एक्टेड इन 50 ऑड फिल्म्स एंड ओवर 90 सीरियल्स अंटिल नाउ. एज अ चाइल्ड एक्टर हर परफॉर्मेंस इन द फिल्म हम्मा मारा वीरा was critically appreciated, and she also won the Best Child Actor State Award from the Gujarat government. Her television career started in 1985 with Manju Singh's famous serial Ek Kahani, and she has to her credit critically acclaimed serials like Mrigneni, Bharat Ek Khoj, Talash, Bunyad, Hum Hindustani, Justiju, Kehna Hai Kuch Mujhko, Peshwa Bajirao, etc. Having acted in popular films like Tehelka, Pana, Andhayut, Suraj Ka Satwa Ghoda, and the Indo South African English film Making of the Mahatma, she went on to win the National Award Jury Special for her performance in Wo Chokri in 1995. Apart from acting, Pallavi ma'am has greatly single-handedly produced and written the story, screenplay, and dialogue for the popular Doordarshan serial Arohan. During this time, she produced the popular Marathi paranormal thriller Asambhav, which won awards in all categories for 3 consecutive years. She also anchored the popular talent hunt show Saregamapa on Zee Marathi for 4 years and won Best Anchor Awards every year from 2007 to 2012. She was also an RJ for the breakfast show Big Chai at 92.7 Big FM. After a gap of 14 years in 2010, Pallavi ma'am once again returned to acting, and she did a Marathi film called Rita. And the Tashkent Files marked her debut as a film producer. I'd like to now hand over to Nikhil. Request karunga Rajit sir ke. Rajit ji, what was your first reaction when Shyam sir offered you this role, Mahatma? Main aapse just thoda sa describe karna chahunga, isse kya aapka experience tha? Actually, मेरा जो रोल किरदार था इस फिल्म में, उस कैरेक्टर का नाम था काचल्या, जो एक क्रांतिकारी है, रेवोल्यूशनरी है. तो आई वाज प्लेइंग दैट. बाद में एक कॉल आया उनके ऑफिस से कि आपके कुछ लुक टेस्ट, मेकअप टेस्ट करने हैं. तभी मेरी समझ में नहीं क्या है, और जब वहां गए तो कान, नाक,
यू नो चिन चीक्स को पकड़ के सब मेकअप टेस्ट हो रहे थे, तब मेरी समझ में आया कि वो एक्चुअली लीड रोल के लिए को मेकअप टेस्ट कर रहे थे, और मेरे सब सीनियर एक्टर्स के भी टेस्ट चल रहे थे साथ में, यू नो परेश रावल, अन्नू कपूर. तो मैंने तो बड़े मजाकिया तौर पर वो टेस्ट वेस्ट करके घर चले गए, और 5-6 दिनों के बाद श्याम बेनेगल जी का फोन आया एंड ही सेज, हे रजित माय डियर, यू आर प्लेइंग द महात्मा इन माय फिल्म. सो आई वाज टोटली टेकन अबैक. ही सेज, कम एंड मीट मी टुमारो एंड वी'ल टेक इट फ्रॉम देयर. एंड इट जस्ट हैपेंड सो सडन, पता ही नहीं चला कब क्या हुआ. ओके, मैं मेरे पे चलूंगा प्रतीक्षा से कि पल्लवी मैम को एड्रेस करें वो. द फर्स्ट क्वेश्चन फॉर यू इज दैट देयर आर मेनी पावरफुल सीन्स इन द फिल्म दैट प्रतीक्षा की आवाज नहीं आ रही है. मैम कैन यू हियर मी नाउ? नहीं, आई कांट हियर यू प्रतीक्षा. कैन एनीवन मैं आपसे क्वेश्चन करूंगा. जी मैं आपसे क्वेश्चन करता हूं मैम. मैम मैं सेम क्वेश्चन आपसे करना चाहूंगा. व्हाट वाज योर फर्स्ट रिएक्शन व्हेन श्याम सर ऑफर्ड यू बा कैरेक्टर? आपको कैसा लगा उस टाइम पर? ओ, मुझे लगा मैंने कुछ गलत सुना फोन पे जब उन्होंने मुझसे कहा. बिकॉज हमारे एक वो जो गांधी फिल्म बनाई थी एटनबरो ने, उसका एक हैंगओवर सबके दिमाग में था. एंड रोहिणी हतंगड़ी हैड वन द बाफ्टा फॉर यू नो द बेस्ट एक्ट्रेस इन दैट, और इतना बेहतरीन किया था उन्होंने. सो फॉर मी टू डू द सिमिलर रोल, यू नो स्टेपिंग इनटू हर शूज, वो मुझे I said no, there has to be something wrong. And basically, मुझे लगा कि मैं किसी एंगल से मैं कस्तूरबा जैसी दिख ही नहीं सकती. But जब उन्होंने मुझे pictures वगैरह दिखाई and I realized that she was a very very small built woman. And he said that I think you'll be wonderful for this role. तो मैं तो घर पे ऐसे नाचते हुए ही वापस पहुंची एंड आई वाज लाइक पूरे मोहल्ले को बताने लगी कि मैं आई एम प्लेइंग कस्तूरबा. बिकॉज़ कुछ एक कैरेक्टर्स ऐसे होते हैं, इट्स नॉट जस्ट डूइंग अनदर मूवी विद श्याम बेनेगल, बट टू प्ले अ लेजेंडरी हिस्टोरिकल कैरेक्टर लाइक बा. अप अंटिल दैट टाइम एज रजत अर्लियर सेड दैट ही वाज कास्ट फॉर समथिंग एल्स, आई वाज टोल्ड दैट नसीर वुड बी प्लेइंग द यू नो द लीड रोल, कि वो महात्मा का रोल करेंगे. तो मुझे ना बहुत टेंशन हो रही थी बिकॉज Having worked with Naseer earlier, I had done commercial films with him. Lekin Tehlka, Panha, ye sari filmein ho chuki thi unke saath. Lekin mujhe laga ki kahin yaar ye thodi tension wali baat hai, because you know he's, I've always like really looked up to him, and now to play husband and wife in a film like this, to mujhe main kaise unke saath interact karungi ye wo. And then I was told that कोई उनकी date problem हो गई है something, and Rajit is on board. Rajit, once I realized Rajit is on board, I was so happy. मैंने कहा this is great, because Rajit and I, we had wonderful chemistry in Suraj also, and we were good friends always. So मैंने कहा ये बहुत अच्छा you know relationship निकल के आएगा, and I think we came across as such a beautiful couple, you know, on screen. So yeah, right. Being friends right. actually helps also. No, that like that chemistry is there, you know, it, and it's something that you can't explain. Hmm. You know, something that two people share. There's a trust, और वो right. एक जो trust था, वो उसकी उसकी वो छलकता है उस screen पर. बिल्कुल, बिल्कुल. थैंक यू मैम एंड थैंक यू सर. रजिस्टर मैं आपसे ना एक भी हमारे लाइव सेशन में बहुत सारे क्वेश्चंस भी आएंगे. मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो भी हमारे व्यूअर्स हैं कि आप जो भी सर और अर्जित जी से और पल्लवी जी से जो भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं वो आप लाइव कमेंट सेशन में कर सकते हैं. अभी सर मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहूंगा कि गांधी जी का रोल आपने मूवी में किया है, गांधी जी को हमने ना बहुत सारे रूपों में देखा है. एक संत के रूप में गांधी जी को देखा है, एक क्रांतिकारी एक आंदोलनकारी के रूप में देखा है, और एक शिक्षित व्यक्ति के रूप में देखा है, एक अहिंसावादी के रूप में देखा है. तो आपने उन सारे किरदारों को अपने फिल्म में जिया है, और आप सिर्फ बस आपके व्यवहारिक जीवन में आपके बस आपके निजी जीवन में इसका क्या प्रभाव पड़ा, और अगर जो भी युवा वर्ग इस मूवी को देखता है उसको ये मूवी क्यों देखनी चाहिए, इससे क्या सीख मिलती है हमको? आपने तो बहुत सारे सवाल इकट्ठे कर दिए. अच्छा, पहली बात तो ये है कि ये जो फिल्म है ये
उन 20 सालों पर रोशनी डालती है जो कि मोहनदास करमचंद गांधी ने साउथ अफ्रीका में बिताए थे। ना तो वो महात्मा थे, ना तो वो संत थे, ना तो वो कोई मेजर क्रांतिकारी थे उस वक्त। वो लॉयर थे, अपनी प्रैक्टिस कर रहे थे, लेकिन उनके अंदर जो उनका जो भीतरी संघर्ष था, जो मनमुटाव था, जो कश्मकश चल रहा था, उस मनोस्थिति को पेश करना इस फिल्म द्वारा ये मेरा काम था। और जो उनकी जो किताब थी माय एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ, मुझे याद है मिस्टर बेनिगल ने मुझे एक किताब दी और कहा मुझे ये चाहिए, ये पढ़ो। उनका जो स्टेट ऑफ माइंड है इस किताब में, मुझे वो चाहिए। तो मेरा काम उस चीज को, उस अंदरूनी कश्मकश को समझना और फिर उसको पेश करना था। जहां तक आपका दूसरा सवाल है कि इस पर मेरे व्यक्तित्व पर क्या प्रभाव पड़ा, आई थिंक जो उनका जो दृढ़ विश्वास था, इस फिल्म के बाद मेरा हर चीज में दृढ़ विश्वास बढ़ने लगा। मैंने अपने आप को ज्यादा क्या कहेंगे, हट्टी भी पाया है। माई स्टबननेस इंक्रीज इन अ वेरी पॉजिटिव वे, आई मस्ट से। और आपका तीसरा सवाल क्या था निखिल, भूल गया मैं। आज के युवा वर्ग को ये मूवी क्यों देखनी चाहिए? क्यों देखनी चाहिए? इसमें बहुत सी चीजें हैं। उस आदमी को समझना, उसके व्यक्तित्व को समझना, उसमें से छोटी सी छोटी चीजें हैं जो मेरे लिए मायने रखती हैं। अब दर्शक है, कोई चीज उठा सकता है, कोई हम छन्नी की तरह किसी चीज को रखते हैं, किसी चीज को निकाल के फेंक देते हैं। यू नो ही टॉक्ड अबाउट हाइजीन विच इज सो इम्पॉर्टेंट इन टूडेज टाइम्स। Our country has been ignoring health and hygiene for so long, and that's something we have inherited, I think, to some extent from the British, and that's something that he was so strongly vociferous about. So that's just one aspect. It's also fighting for justice as a lawyer. मतलब जब वो देख रहे थे कि जो जो मजदूरों के साथ वहाँ पे हो रहा था, जो रेसिज्म था, जो जो जुल्म के खिलाफ लड़ने की जो शक्ति थी, उससे भी हम बहुत कुछ सीखते हैं। आई मीन देयर आर सो मेनी एस्पेक्ट्स दैट यू कैन गैदर फ्रॉम दिस स्टोरी। थैंक यू, थैंक यू सर। मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्रत्यक्षा से कि आप अपना क्वेश्चन पहले भी जिसे पूछें। Ma'am, there are many powerful scenes in the film that portray what Kasturba ji went through in Africa. I can't hear Pratyasha. Can anyone else hear her? Is it just a problem from my side? Or? No, I can hear her. I can also hear, ma'am. Yes. I can't hear her at all. Just go closer to the mic. Please, someone tell ma'am to fix her microphone. Usko wapas andar dal de, nikal ke ek bar andar insert kar. जिस तरीके से द मेकिंग ऑफ महात्मा ये एक टाइटल दिया गया गांधी जी के लिए, कस्तूरबा जी ने भी उतना ही रोल अदा किया है गांधी जी के जीवन के लिए। तो कस्तूरबा जी एक बहुत ही ट्रेडिशनल फैमिली से आने के बाद गांधी जी के साथ उनका विवाह हुआ और उन्होंने बहुत सारी चीजों को गांधी जी के साथ समझा, पहचाना, सीखा। तो वो कस्तूरबा जी से, कस्तूरबा गांधी एक देश के लिए इतना बड़ा एक लीजेंड उनको माना जाता है, वो बनने में उनकी क्या भूमिका रही, आपको क्या सीख मिलती है उनसे, कैसे वो कस्तूरबा बनी? देखिए, सबसे पहले तो वो जो वक्त था वहां पे कोई चॉइस नहीं थी आपको कि अगर आपकी शादी हुई है किसी एक पुरुष से तो उसमें से आप ये नहीं कह सकते कि देखो मुझे तुम्हारा कहना ठीक नहीं लग रहा है और मुझे अलग होना है तुमसे और मुझे डिवोर्स लेना है। ये तो मतलब दिमाग में आ ही नहीं सकता था। शादी मतलब जन्म जन्मांतर का रिश्ता, यही मान के चलते थे।
तो शी डिडंट हैव एनी आउट ऑफ द रिलेशनशिप ए, और दूसरी बात ये है कि उनकी एक अपनी दुनिया थी, उनके अपने सपने थे, वो बहुत कुछ करना चाह रही थी जैसे एक नॉर्मल औरत होती है. कुछ लोग आके जो भी उनको पैसे देते थे, कोई कुछ गहने दे के जाते थे फॉर ऑल द सर्विसेज दैट यू नो गांधी जी यूज्ड टू डू, तो उनको कुछ भेंट दे के जाते थे. तो वो अपना उनकी प्लानिंग होती थी कि मेरी चार बेटे थे उनके, तो मेरी चार बहुएं आएंगी तो मैं उनके लिए एक को ये दूंगी एक को वो दूंगी, जैसे हर औरत करती है. और गांधी जी का अपना ये था, इतना ज्यादा त्याग की भावना उनके मन में थी. तो ये था कि एक औरत की जो अपनी एक इच्छा होती है उसको थोड़ा सा इट वेंट अनरिकग्नाइज्ड इन दिस मैरिज. लेकिन इन स्पाइट ऑफ दैट वो इतना समर्पित रही अपने पति की ओर. बहुत चीजों से गुजरी है वो. एक तो ये ऐसी छोटी छोटी चीजें बहुत हुई, और खासकर जब उन्होंने एक सेलिबेसी की ओथ ली थी और उन्होंने कस्तूरबा को कहा कि मैं आज के बाद ये शादी मैं कॉन्जुमेट नहीं करूंगा, मेरे कार्नल डिजायर्स जो हैं वो मुझ पर हावी हो रहे हैं, इसलिए मैं त्याग के रास्ते पे जाना चाहता हूँ. तो फॉर अ वुमन, फॉर अ वाइफ टू यू नो डाइजेस्ट दिस फैक्ट, नॉट जस्ट डाइजेस्ट इट बट टू फॉलो हर हस्बैंड एंड विलिंगली से यस नो प्रॉब्लम, इसके बाद मैं आपकी पत्नी नहीं, मैं आपकी एक डिसाइपल बन के रहूंगी, ये बहुत बड़ा त्याग है इसमें. तो जहां हम सिर्फ गांधी जी के त्याग की बात करते हैं, मेरे ख्याल से कस्तूरबा का त्याग उनसे कहीं ज्यादा बड़ा था. सिर्फ वो सीमित रहा उनके घर के लिए, अपने पति के लिए, इसलिए उस बारे में ज्यादा बातचीत नहीं हुई. लेकिन मुझे ऐसा लगता है दैट शी वॉज अ वुमन ऑफ ग्रेट ग्रेट कैरेक्टर. और एक बहुत छोटी सी फैक्ट बता दूं आपको, बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, लेकिन गांधी जी 1969, 2 अक्टूबर 1969 की उनकी पैदाइश है. कस्तूरबा उनसे 6 महीने बड़ी थी, वो उसी साल अप्रैल के महीने में पैदा हुई थी. तो इसलिए नॉर्मली ऐसा पाया जाता है कि बीवी अपने हस्बैंड से छोटी होती है 2-3 साल उम्र में, लेकिन यहाँ चूंकि वो 6 महीने बड़ी थी तो उनमें शुरू से ही एक बहुत अच्छी दोस्ती थी, जो भी मैंने पढ़ा है उसके अनुसार. और इसकी वजह से मेरे ख्याल से एक पति पत्नी से ज्यादा वो एक दोस्ती के नाते एक दूसरे को ज्यादा समझ पाते थे, और मेरे ख्याल से यही एक सबसे बड़ी शायद वजह रही होगी कि उन्होंने राजी खुशी जो भी था फाइनली एक्सेप्ट कर लिया और वो गांधी जी की शिष्या बनकर ही रही पूरी जिंदगी. थैंक यू मैम. मैं अपना आप तो दोनों के साथ एक क्वेश्चन करना चाहूंगा. क्वेश्चन बड़ा थोड़ा जरूरी भी है, क्योंकि सभी के मन में आता है कि आप किसी लीजेंड का किरदार आप लोग जब खासकर निभाते हैं, जैसे कि महात्मा और बा का किरदार, तो जैसे पहले आपको उस कैरेक्टर में जाना होता है, उस कैरेक्टर को आपको अपनाना होता है, तो पहले के समय में भी क्या ऐसी एक्टिंग की कोई वर्कशॉप होती थी मूवी से पहले, या आपको पहले ऐसे क्लासेस या ट्रेनिंग दी जाती थी, या आप खुद से ही इस करेक्टर के अंदर आए, आपको बताया गया तो आपने खुद से ही अपने आप को इस करेक्टर में ढाला, वो समय कैसे आपने निकाला और कैसे निर्णय लिया आपने महात्मा और बा बनने का? रजित सर. देखिए, होमवर्क और गृहपाठ की तो सख्त जरूरत होती है, कुछ हद तक निर्देशक यानी कि डायरेक्टर भी इसमें ज्यादा हद तक अपना सहयोग देते हैं, अपना दृष्टिकोण देते हैं. उसके साथ साथ एक एक्टर की भी जिम्मेदारी है कि वो अपना होमवर्क करे, और इट्स एक्चुअली अ टीम वर्क. इन दिस केस कुछ फिजिकल एस्पेक्ट्स थे जिनको समझना जरूरी था, जैसे कि मेकअप हो, मेरे चिन के इधर इतना बड़ा क्लेफ्ट है, इसको कवर करना था, वैक्स से कवर किया, फिर कान के पीछे वैक्स लगाए ताकि मेरे कान थोड़े बाहर आ जाए, नाक के अंदर भी वैक्स डालने की कोशिश की लेकिन मुझे घबराहट होने लगी थी तो वो छोड़ दिया गया. बट एज मिस्टर बेनेगल वॉज वेरी क्लियर कि हम यू नो वी विल ट्राई टू बी एज क्लोज एज वी कैन टू द फिजिकल इमेज दैट वी वॉन्ट, बट नॉट नेसेसरी टू बी एग्जैक्ट, बिकॉज इट हैज टू बी कंफर्टेबल फॉर द एक्टर एज वेल टू परफॉर्म.
वो तेज, बहुत तेज चलते थे। अब ये इत्तेफाक की बात है कि मैं भी तेजी से चलता हूं, तो यहां मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। उनके जो आर्म्स है, बाजू है, बहुत लंबे थे। अब ये भी इत्तेफाकन है कि इन प्रोपोर्शन टू माई रेस्ट ऑफ माई बॉडी माई आर्म्स आर एक्स्ट्रा लॉन्ग। बचपन में जब स्कूल में मार्च पास्ट होती थी तो हमें डिस्टेंस आगे ऐसे लेना पड़ता था, तो मजाक उड़ाते थे। जो मेरा स्कूल कैप्टन था कहता था, क्या अपने आप को क्या गांधी समझते हो, सिखाना से डिस्टेंस नहीं ले सकते थे? क्या पता था एक दिन यही रोल आके मुझे करना पड़ेगा। एंड उनकी जो आवाज में एक स्लाइटली यू नो ही यूज टू यूज अ हायर रजिस्टर्स ऑफ हिज वॉइस टू स्पीक, तो वो मैंने अपनी आवाज में कुछ हद तक यू नो अपनाने की कोशिश की थी। सो देर इज दिस फिजिकल एस्पेक्ट, जो फिजिकल तैयारी है। बाकी जो उनके जो ख्याल थे, उनके जो विचार थे, जैसे मैंने कहा उनके जो अंदर का जो मन मुटाव था, व्हाट ही वाज गोइंग थ्रू, हिज स्ट्रगल्स, दैट इज समथिंग जो ये जो माय एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ है, मुझे पढ़ के, श्याम जी से, श्याम बाबू से बात करके, उसे समझने की जरूरत, समझने के बाद उसे महसूस करने की जरूरत थी, और फिर उस तजुर्बे को, उस महसूस को दर्शकों तक पहुंचाना भी मेरा काम था। थैंक यू सर। पल्लवी मैम, मैं आपसे यही क्वेश्चन रिपीट करूंगा कि आपने इस किरदार में अपने आप को लाने के लिए क्या किया, कैसे आपने अपने आप को बाघ के रूप में देखा? देखिए, सबसे पहले तो कोई भी फिल्म हो उसके लिए खासी मेहनत करनी पड़ती है एक्टर्स को, क्योंकि हमें सिर्फ स्क्रिप्ट दी जाती है और उसमें जो 2.5 का जो हमारा कैरेक्टर होता है सिर्फ वही लिखा होता है, लेकिन उस कैरेक्टर का मोटिवेशन क्या है, इसकी बैक स्टोरी क्या है, ये कहाँ पैदा हुई होगी, इसके माँ बाप कैसे रहे होंगे, इसका बचपन कैसा रहा होगा, इसने पर्सनल लाइफ इसकी क्या रही होगी, प्रोफेशनल लाइफ क्या रही होगी, ये पूरा हम लोगों को एक ग्राफ बनाना पड़ता है किसी भी कैरेक्टर के लिए। तो वो मेहनत तो हर किरदार में जाती ही है, लेकिन जहाँ हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स की बात आती है वहाँ पे थोड़ी सी जिम्मेदारी ज्यादा इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि बाकी जो किरदार होते हैं वो एक राइटर के दिमाग से आए हुए हैं, इसलिए आप उनको फेस वैल्यू पे ले सकते हैं, लेकिन जो हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स होते हैं उनके बारे में लोगों ने पढ़ा है, उनको कुछ एक कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो उनसे मिले हो, उन्हें देखा हो, तो उनकी बोलने का ढंग, उनके उठने बैठने का ढंग, वो कैसे दिखते थे, वो किस तरह से अपने आप को कैरी करते थे, अगर वो बात ही तो वो किस तरह से साड़ी पहनती थी, वो अपने पल्ले को किस तरह हाथ पे रखती थी या हमेशा कंधे पे रखती थी, ये बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जो जिसका बहुत आपको ख्याल रखना पड़ता है। एंड ऑफकोर्स जो इंटरनलाइज एक करना पड़ता है आपको कैरेक्टर की, उस कैरेक्टर की स्ट्रेंथ आपको निकालनी है अंदर से, तो उसके लिए तो एक दोहरी जिम्मेदारी हो जाती है कि अगर आप दिखे ही नहीं, अगर आप लगे ही नहीं उस हिस्टोरिकल कैरेक्टर की तरह, तो लोग आपको पहले 5 मिनट में ही रिजेक्ट कर देंगे, और सिर्फ आपको रिजेक्ट नहीं कर देंगे, वो फिल्म भी रिजेक्ट हो जाती है उसकी वजह से। इसलिए आपके ऊपर न सिर्फ उस हिस्टोरिकल कैरेक्टर की जिम्मेदारी होती है, पूरी फिल्म की भी जिम्मेदारी होती है। और मुझे याद है हमने विच वी हैव नेवर डन अर्लियर बिकॉज श्याम बेनेगल इज द काइंड ऑफ डायरेक्टर जो एक्टर्स पे बहुत ट्रस्ट करते हैं और पूरा काम हम पे छोड़ देते थे वो इन हिज अर्लियर प्रोजेक्ट्स आल्सो, इसके बाद के भी जो हमने किए। लेकिन मेकिंग ऑफ द महात्मा के वक्त मुझे याद है रजत ने और मैंने कई रीडिंग्स की थी श्याम बाबू के ऑफिस में, डू यू रिमेम्बर इट रजत? जी, यस, लॉट्स ऑफ वी रीडिंग्स। वी एक्चुअली सैट डाउन एंड वी रेड थ्रू द पार्ट्स एंड श्याम बाबू यूज टू कीप टेलिंग अस कि नहीं इसमें ये आना चाहिए, इसमें और एंगर चाहिए, बिकॉज दिस इज अ फ्रस्ट्रेटिंग मोमेंट फॉर हर, नहीं है गांधी को, ही शुड बी डूइंग दिस, ही शुड बी डूइंग दैट। तो हमने काफी रीडिंग्स की विच वॉज वेरी अनलाइक श्याम बेनेगल प्रोजेक्ट, बट वंस वी स्टार्टेड डूइंग दैट वी ऑल्सो अंडरस्टूड यू नो द ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन, एंड सिमिलरली लाइक रजत ही हैड ऑल्सो आस्क्ड मी टू रीड द एक्सपेरिमेंट्स ऑफ माई एक्सपेरिमेंट्स या लॉट्स ऑफ मेकअप टेस्ट, लॉट्स ऑफ रीडिंग्स, बिकॉज इन दोनों के बीच में, पति पत्नी के बीच, इनकी अपनी एक अहमियत थी। एवरी सीन बिटवीन मोहनदास एंड कस्तूरबा इज टेलिंग यू समथिंग एल्स और समथिंग न्यू अबाउट दिस रिलेशनशिप। करेक्ट,
बहुत डायनेमिक रिलेशनशिप थी दोनों की, और इतने सारे सीन्स इकट्ठा थे लेकिन एक साथ हमने किए, लेकिन एज रजत करेक्टली सेड कि कहीं पे भी वो ऐसा नहीं लगा कि वही मोनोटनी है इनके रिलेशनशिप में, बिकॉज एक में वो उसको घर से बाहर निकाल रहे हैं, दूसरे में जेवर छीन रहे हैं, तीसरे में कह रहे हैं कि मैं यू नो आई एम गोइंग टू स्टार्ट प्रैक्टिसिंग सेलिबेसी फ्रॉम नाउ, चौथे में किसी बेटे की बात हो रही है, पांचवे में एक बेटे का जन्म हो रहा है, ऐसे अलग अलग लेवल के सीन्स थे. तो इट वॉज चैलेंजिंग बट इट वॉज also fun, I think, you know, on the sets. Rajat made it very easy. और जो practical हमारे सर पर actually literally अभिनेता के तौर पे एक बंदूक सी थी, पिस्तौल सी थी, because हमें दिन में करीब 6 सीन कंप्लीट करने थे. और एक्टर्स होने के नाते कभी कभी ऐसा था कि हमारे पास सिर्फ एक या दो टेक की गुंजाइश थी और उसी में हमें हर चीज को निभाना था. सो एक अलर्टनेस, एक सचेत रहना अभिनेता के लिए, हम दोनों के लिए बहुत जरूरी बन गया. 6 सीन भी कंप्लीट करने हैं, एक या दो टेक से ज्यादा की गुंजाइश नहीं है. बट इट वॉज अ गुड प्रेशर, हमारी नर्वस एनर्जी इतनी हाई थी कि इसको अभी इसी वक्त सही करना ही है, देयर इज नो चॉइस. एंड आई आल्सो रिमेंबर वहां साउथ अफ्रीकन यूनिट थी पूरी. And you know, some of them thought that Rajat and I are actually married. They thought we are husband and wife in real life. So, हम लोग इतना गप्पे मारते रहते थे शॉट के बाद भी, झगड़ा तो नहीं होता था, लेकिन नहीं यार, we should have done this, we should have done that. हाँ, और जब जब हमने कहा नहीं, हम शादीशुदा नहीं है, ना ही कोई ऐसा इंटीमेट रिलेशनशिप है, तो कहते हैं आप लोग ऐसे है, झूठ बोल रहे हैं. In fact, हमको वो when you're outdoors, you get your you know per diem. तो वो मुझे कई बार मुझे envelopes आते थे. Nobody could pronounce my name there. Nobody could say Pallavi. So they all ended up calling me Kasturba. तो मुझे envelope में Kasturba Kapoor लिख के मिला एक बार. And I said, I'm not married to Rajat. We're just friends. Yes, where's Nikhil? What? Yes. Can you hear Pratyasha? Yes, can I can hear you. Yes, now I can hear you. Okay. So I think I should get on with the next question for you, Rajat sir. Yes. Gandhiji's policy suggestions and political thinking were and still are often controversial and attracted great critique. So there were some crucial experiences shown in the movie that led to him asking his countrymen to sacrifice a lot more than what other leaders in the world have ever done. So in Africa, in the Boer War, he helped the British in the medical corps and made sure that the injured Boers were attended to. So I'd like to request you to throw some light upon that experience. Yeah, he believed in these things very strongly, you know. When the medical help was required, he put together so many people, you know, to join him to take care of the wounded. Once he had made up his mind, he would just go for it. Then there was no looking back. And to a certain extent, I think it also throws light on the fact that he would practice what he preached. You know, if it's not that he would tell others to do it, ki jao ye karo, wo khud karte the. Agar unko lagta tha ki no, we should wash our toilets ourselves, then he would do it himself and make his wife do it. So if he wanted people to live a simple life, which also the film throws light on later on, then he would set the example himself and do it. So that itself is also to, you know, when we come to a what he used to say, that be the change that you want to see. He would do it first himself and set an example in any and every way. Pallavi ji, main aapse ek question karna chahunga. आपने कस्तूरबा जी का रोल किया, एक भारतीय नारी के का आपने इतना अच्छा प्रदर्शन किया उस मूवी के साथ साथ, सभी लोग उसकी सराहना कर रहे हैं. आज के दौर में आपने उस मूवी में इतना अच्छा किरदार निभाया, आज की महिलाओं को आप कस्तूरबा जी की नजर से क्या संदेश देना चाहती हैं?
आज की महिलाओं को, सभी लड़कियों को क्या संदेश देना चाहती है कस्तूरबा जी की नजर से? मैं दो मैसेजेस देना चाहती हूँ और दोनों अपने आप को कॉन्ट्रडिक्ट करते हैं. सबसे पहला मैसेज है कि आज दुनिया बहुत बदल चुकी है. अगर आप किसी रिलेशनशिप में अगर नाखुश हैं तो जिंदगी एक ही बार जीने को मिलती है. कहते हैं री इनकारनेशन होगा या दूसरा जन्म मिलेगा या जो भी है, यू नेवर नो, यू डोंट नो इट, राइट? दिस इज इट. तो आपको हर पल खुश रहने का आपका अधिकार है और आपको खुश रहने के लिए जो बन पड़े आपको करना जरूरी है. अगर आप किसी ऐसे रिलेशनशिप में फंसे हैं जिस जो विच इज पुलिंग यू डाउन कॉन्स्टेंटली, हाँ मतलब एक बार हुआ और छोड़ दिया ऐसे नहीं, बट कॉन्स्टेंटली पुलिंग यू डाउन एंड इट इज चेंजिंग यू एज अ पर्सन इन अ नेगेटिव वे, आई थिंक यू हैव टू स्टेप आउट ऑफ दैट रिलेशनशिप. देयर इज नो पॉइंट स्टेइंग इन इट. ये एक मैसेज मैं जरूर दूंगी आज की औरतों को. और दूसरा उसी के साथ साथ ये भी मैं मैसेज दूंगी कि जो हमारी भारतीय पद्धति है, जो हमारी फैमिली सिस्टम है, वो फैमिली सिस्टम ऐसे ही नहीं बनती. कोई भी आए और कोई छोड़ के चला जाए तो ये तो मतलब जैसे वेस्ट में होता है वैसे ही हमारे यहाँ होने लगेगा. लेकिन हमारी जो संस्कृति है, जो हमने अपनी माओ से सीखा है, हमारी दादियों नानियों से सीखा है, वो ये है कि सिर्फ औरत को नहीं, औरत और मर्द दोनों को अपनी फैमिली को पकड़ के आगे बढ़ना होता है. कभी कभी ऐसे चांसेस आ जाते हैं, वैसे ऐसा वक्त आ जाता है कि आपके मन मुताबिक चीजें ना हो, आपको एडजस्ट करना पड़ता है. कुछ एक केसेस में आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज भी करना पड़ता है. लेकिन आप जब पूरी अपनी लाइफ को देखते हैं तो आपको ये देखना चाहिए कि या तो एक एक साल को देखिए, पलड़ा किसका भारी है, कॉम्प्रोमाइज का पलड़ा भारी है या आपकी खुशी का पलड़ा भारी है, और उसके बाद आप डिसाइड करें कि आपको क्या करना है. और जहां तक हो सके, जिस तरह से कस्तूरबा ने अपनी पूरी फैमिली को, चाहे गांधी जी ने जैसे भी उनके साथ बर्ताव किया हो, वो एक धुन में थे कि उनको बस भारत के लिए वो उनको काम करना था, और उसमें सारी चीजें उन्होंने सोच लिया था कि वो त्याग देंगे, इंक्लूडिंग हिज ओन फैमिली एंड चिल्ड्रन. तो उनका एक जो बड़ा बेटा था हरिलाल, वो बस रिबेल कर गया. अदरवाइज ऑल थ्री चिल्ड्रन, शी मैनेज टू कीप देम टुगेदर, शी मैनेज टू स्टे विद हर हस्बैंड, शी मैनेज टू टेक हर हस्बैंड्स वर्क फॉरवर्ड, और ये सब उन्होंने खुशी खुशी किया. तो ये ऐसी औरतों ने हमारे लिए एक कुछ लेगेसी छोड़ के गई हैं. और मैं फिर से दोहरा रही हूँ, आप सफर मत करिए, लेकिन आप जितना हो सके अपनी फैमिली के लिए जितना आप कष्ट उठा सकती उठाने की कोशिश कीजिए. सॉरी रजत, यू वर सेइंग समथिंग. एड नो, आई जस्ट वांट टू एड वन थिंग टू दैट, टू ऑल द व्यूअर्स एंड टू ऑल द इंडियन वुमेन एंड वाइव्स इन पर्टिकुलर, दैट अ बिग बिग सैल्यूट टू यू, बिकॉज़ you know, as compared to the rest of the women in the world, I think it's the Indian woman that has always kept the family together, has been the binding force, has been the one to adjust and compromise and keep the family together. And a big, big salute to all Indian women. That's true. Yes, sir. Sir, abhi live questions humare start ho gaye hain, kafi sare questions aana. Unmein se main abhi aapse ek question puchna chahunga. Register. Ben Ji. Kingsley became synonym as Gandhi, and he gave one of the great. आप सुन रहे पा रहे हैं मुझे? हाँ, can you repeat that please? Ben Kingsley became synonym as Gandhi, and he gave one of the great performance. Did that ever brought conflict or any kind of challenge or fear in your mind? हाँ, बहुत बड़ा बोझ था मेरे कंधों पर जब मैं साउथ अफ्रीका गया था शूटिंग के लिए. तो ये बात मेरे मन को काफी झकझोर के परेशान कर रही थी कि लोग कंपेयर करेंगे क्या परफॉर्मेंस दिया है उस बेन किंग्सली ने. लेकिन फिर उस ख्याल को मुझे अपने दिमाग से हटाना पड़ा. दो वजह थी उसकी. एक तो जो हमारी फिल्म थी वो उन 20 सालों की बात कर रही थी जो मोहनदास करमचंद गांधी ने साउथ अफ्रीका में बिताए थे. बेन किंग्सली का जो पोर्ट्रेयल था वो उसके बाद के किरदार का था जब वो महात्मा बन चुके थे. और फिर मैंने सोचा कि अब मैं अगर ये सोचता रहूंगा कि
बेन किंग्सली के साथ लोग कंपेयर करेंगे, हाँ, वो अपनी जगह माशाल्लाह बहुत, यू नो व्हाट अ वंडरफुल परफॉर्मेंस. आई सेड लेट मी जस्ट ट्राई एंड डू द बेस्ट दैट आई कैन एंड गिव इट माय हार्ट एंड सोल फॉर व्हाट आई हैव बीन आस्क्ड टू डू. सो आफ्टर दैट फर्स्ट डे ऑफ शूटिंग फिर मैंने अपने दिमाग से बेन किंग्सली को हमेशा हमेशा के लिए हटा दिया. प्रतीक्षा. Yes, the next question is by Ramini ma'am. The question to the both of you is that if Mr. Benegal thinks of remaking of the Mahatma as per contemporary India, what will be your immediate reaction to it? Sorry, can you repeat that? In case Mr. Benegal thinks of remaking the Mahatma, calling it the remaking of the Mahatma as per contemporary India, what will be your first reaction to it? You're asking the question to Rajat? To the both of you. Oh. First of all, I don't think a remaking of Mahatma can happen in today's times. It will be a completely different story. The Gandhi will be very different Gandhi. Because what is happening around us today, we need so much more than a Gandhi in today's times. So, A, I think it's technically impossible to... You know, first make a film called The Remaking of Mahatma. Yeah, it'll be very different. And if somebody wants to make it, Mr. Benegal or anybody else, well, why not? The more the merrier. It'll be a film on Gandhi then. It'll be a different perspective. Drishtikon hi alag hoga, because the same thing can never be repeated, you know, in exactly the same way. It'll be another look at things, another perspective, I'm sure. मेरे ख्याल से गांधी जी अगर खुद भी अभी जिंदा होते तो शायद वो उस तरह से किसी और तरह से रिएक्ट करते वो अभी की सिचुएशन को. अब मैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन करना चाहूंगा हमारे लाइव कमेंट सेशन में. क्वेश्चन टू बोथ रजत सर एंड पल्लवी मैम. इफ यू हैव टू, मैं एक बार क्वेश्चन दोबारा निकाल लेता हूँ. इफ यू हैव टू रीमेक अ गांधी ऑफ योर ओन, व्हाट वुड द टाइटल ऑफ दैट मूवी कुड बी एंड विच एस्पेक्ट ऑफ. If we decide to make a film on Gandhi, A, what would be the title and which aspects of his life would we want in that film? Is that the question? Yeah. Yes. I guess so. Haan ji. It's a huge, long struggle. You know, there's so many things to it, you know. Taking the essence from his life, his experiences, sab kuch ko dhyan mein rakhte hue, I would say you have to also look at today's times. And today we are in a situation where I would say live and let live. I think that point has to be got across. You know, we are fighting all kinds of racism, you know, at the drop of a hat, you know, pointing fingers at each other. And धैर्य और एक्सेप्टेबिलिटी तो हम कहीं ज्यादा खो ही चुके हैं. यू नो एंड आई एम वेरी हैप्पी बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया वी आर कनेक्टिंग लाइक दैट टुडे, बट आई थिंक वी आर उसका दुरुपयोग जो हो रहा है. सोशल मीडिया इज ऑल्सो बींग यूज सो नेगेटिवली दैट इट्स फ्राइटनिंग. यू कैन से एनी डैम थिंग टू एनी बडी एंड इट्स थिंकिंग दैट मैंने बहुत बड़ी बात कह दी. यू नो, ये जो तुच्छता हमारे अंदर इतनी घुल मिल गई है, इट्स फ्राइटनिंग. मुझे ऐसा लगता है रजत, इफ यू रिमेम्बर आफ्टर रीडिंग द बुक हिज ऑटोबायोग्राफी एंड आफ्टर रीडिंग द स्क्रिप्ट, मैंने श्याम बाबू से एक सवाल पूछा था कि ये इतना सारा हो गया और गांधी जी के दिमाग में तो ये था कि उनको कुछ देश के लिए करना है और उसके लिए त्याग जरूरी है, लेकिन ही नेवर टुक हिज फैमिलीज ओपिनियन इन कंसिडरेशन. सो व्हाइल ही वाज डूइंग एवरीथिंग राइट आउटसाइड ऑफ हिज होम, उन्होंने घर में जो जो किया सब गलत किया. इजंट इट? तो ही सेड ऑफ कोर्स ही डिड. तो मैंने कहा ऐसा क्यों? तो कहता है क्यों ना करे, ही वाज अ ह्यूमन बीइंग आफ्टर ऑल. और अगर वो घर में भी सही करते तो वी वुड हैव कॉल्ड हिम गॉड, यू नो. एंड शेड्स ऑफ ग्रे.
एग्जैक्टली और वो मुझे बात इतनी ज्यादा समझ में आई उस वक्त कि एट द एंड ऑफ द डे ही इज अ ह्यूमन बीइंग. उन्होंने जो भी काम किया, जो भी लोग आज की तारीख में कहते हैं कि उन्होंने ये गलत किया, वो गलत किया, वो गलत किया, इवन देन यू कैन नॉट टेक अवे व्हाट दैट मैन हैज डन फॉर द कंट्री. तो मेरे ख्याल से अगर दोबारा फिल्म बनाने की अगर कोशिश होती है उनके ऊपर, तो इस एक एस्पेक्ट पे मैं थोड़ा सा लाइट डालना चाहूंगी कि इंसान इंसान होता है, इंसान भगवान नहीं होता, इसलिए उससे भी गलतियां हो जाती हैं. I don't know if I'm making any sense, but yeah, it's something to think about. It's something to ponder. Yes. So the next question is, Gandhiji's poverty is too costly. The explanation given is one becoming blind to help the blind. I feel that is correct. So what is your take on that? I don't think I've quite understood the question. You can repeat the question. Explanation given is one becoming blind to help the blind. Yes. His poverty was too costly. Gandhiji's poverty is too costly, matlab? It's ironical. Pratiksha, I can't hear you again. I've lost your audio. Rajit sir, can you hear me? I can hear you, but I've not understood the question actually. Srinivasanji, aap kya dobara ye question bhej sakte hain? That Gandhiji's poverty is too costly. What do you mean by that? It's maybe ironical with how Gandhiji lived. He was actually, he came from a very rich family, but he lived in a very humble way. Yeah, so because he wanted to identify with the common man, and therefore his existence became simple and frugal, and that's something he believed in. He said, I have to feel what the common man feels, otherwise how am I going to feel his pain? So he had made deliberately, so he made his living, his existence very, very simple and frugal. So how is that costly? Maybe I've not understood this. No, I've asked Srinivas ji to resend the question. Maybe we can take this up again. So next question main karta hun. ये है, इफ केमिस्ट्री एग्जिस्ट बिटवीन द एक्टर्स इन रियल लाइफ, इट ऑफन रिफ्लेक्ट्स ऑन स्क्रीन, हाउएवर विदाउट अ रियल लाइफ केमिस्ट्री बीइंग देयर, हाउ डू यू गो अबाउट एस्टैब्लिशिंग द ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री? दैट्स द जॉब, दैट्स आवर जॉब, दैट्स आवर स्किल एज एक्टर्स. ऑफ कोर्स अगर हमारी केमिस्ट्री ऑफ स्क्रीन हो तो इट डज हेल्प, इट ब्रिंग्स अबाउट अ सर्टेन ट्रस्ट एंड ईज बिटवीन अस एक्टर्स को आर्टिस्ट. और अगर वो बात ना हो तो वी स्टिल हैव टू डू आवर जॉब. बट आई मस्ट से दैट समटाइम्स यू नो व्हेन दैट केमिस्ट्री इज नॉट देयर, इट शोज ऑन द स्क्रीन, आंखों से पता लगता है. आप कई प्यार भरे सीन्स देखो और आपको लगेगा यार इन दोनों की तो आंखों में प्यार छलकता भी नहीं है, कहीं ना कहीं कुछ मिसिंग है. तो वो केमिस्ट्री या तो उन अभिनेत ने यू नो कोशिश ही नहीं की उसको जगाने की, उस प्यार को अंदर से जगाने की. बट मेनी टाइम्स यू नो ऑफ कोर्स इट आल्सो डिपेंड्स ऑन द स्किल ऑफ द एक्टर. इट्स नॉट नेसेसरी दैट आई हैव टू बी इन लव विथ माय को एक्टर टू क्रिएट दैट लव. सो यू हैव टू फाइंड अ वेज. यस पल्लवी प्लीज ऐड. आई हैव नोन अबाउट एक्टर्स जो कि एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे, झगड़ा था उनका और बोलचाल भी नहीं थी, मतलब सेट पे आके एक का मुंह इस तरफ दूसरे का उस तरफ. एंड एट दैट टाइम दे हैड टू डू लाइक रोमांटिक सीन्स एंड दे वर सो कन्विंसिंग विद दैट सीन, यू नो. तो ऐसे कई उदाहरण है हमारे सामने. तो एक आर्टिस्ट का हमें पैसे इस बात के मिलते हैं कि जो नहीं है वो आपके सामने हम दिखाए और आपको मतलब आपको कन्विंस करे, आप बिलीव करें कि यही सच है. एट द सेम टाइम व्हेन यू सी लाइक अ यू नो द केमिस्ट्री बिटवीन राज कपूर एंड नरगिस इन द सीन्स, even where they are just looking into each other's eyes, I mean think of that song in Shri 420, I mean you can see that love is just flowing, matlab flowing from Nargis. Yes, matlab aankhon se kya pure jism rooh se chhalak raha hai. Yeah. Wow. So the next question is for the both of you. After reading about Gandhi and of his character,
was there something that you didn't agree with? And you had to portray that character in the film. So something that you didn't agree with and you had to portray it. But there will be so many things that you may not agree with on a personal level. But when you're portraying a character, then you have to do justice to that character. So your personal belief should not really come in the way. Is that... It seems everyone is stuck. I didn't hear your reply, Rajit. No, I'm saying that if there's something that you personally do not believe with in playing a character, then that should not come in the way of portraying your character at all. Oh, certainly. You know, what you've been given in the script and the character you've been given, you have to do justice to that, whether you agree with it or not. Yeah. And also, I think that is what the profession of acting is all about, that we have to, you know, get under the skin of characters that we normally will never, you know, even think about, you know, being like them. Ke aapko agar kahi underworld don abhi jaise jo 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 scene hai jahan pe wo haan ji ek scene hai mohandas don ka sorry go ahead, go ahead. Finish. No, I'm saying ki agar aap jaise villains hote hain filmon mein to kya wo villain वो जो कैरेक्टर है उसके साथ आइडेंटिफाई करते हैं या उसको उनको ये नहीं लगता कि ये गलत है अगर वो हीरोइन के पीछे जा रहा है उसको छेड़ रहा है या हीरो को मार रहा है तो पर ये करने पड़ते हैं क्योंकि जिस तरह से आप कहानी बताते हैं उसमें एक राजा होता है एक रानी होती है और एक देयर इज अ बैड मैन तो हर एक को वो किरदार करने पड़ते हैं सो समटाइम्स इवन व्हेन यू डोंट अग्री विद इट यस यू आस्क 10,000 क्वेश्चंस सो दैट यू अंडरस्टैंड द कैरेक्टर बेटर. And if you want an example from the movie, for example, Gandhiji almost, throws Kasturba out of the house, literally drags her and said, you leave. And she's pregnant. Now, personally, I don't think I would ever be able to do that to my wife. You know, I don't agree with that. But at that point, you can't put your personal thoughts in the way. This is what the character did. And you have to believe that he believed what he was doing was right. Yeah. And even when she says, aren't you ashamed of yourself? The neighbors are watching. मैं होती हूँ उनकी जगह कह रही थी नेबर गए भाड़ में दोबारा मुझे हाथ नहीं लगाना पर करना पड़ता है आपको क्या करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन कैन यू एक्सप्लेन द रजत जी कैन यू एक्सप्लेन द रीसेंट एनिमोसिटी अगेंस्ट गांधी फॉर हिज अप्रोच टुवर्ड नेटिव अफ्रीकन्स इज इट जस्टिफाइड. Look, this is another topic totally, and I think we leave that to the politicians. I don't want to get into that. Okay. So, hum next question ki taraf chalte hain. Next question hai, question to both of you. What is more memorable scene in the film, The Making of Mahatma, and why? Palo? The only scene that always comes to my mind every time I think about Mahatma is when Kasturba is cooking in the kitchen and Gandhiji comes and he tells her about this new law which has been enforced in South Africa. Yeah. So if your marriages are not registered, then, it's meant to be illegal. So he says, so starting now, you're not my wife, but you're my concubine. Concubine. She just turns around and she says, what? People are so foolish right now. Where do they get the stupid ideas? I just love that scene, so for a wife to just, after about 10, 12 years of being married, somebody turns around and says, well, you're not my wife, actually, So, and I loved her reaction that it wasn't as if, oh my God, abhi meri shaadi ka kya hoga? She just turns around and she says, are they crazy? Pagal hai kya? Matlab, usko itna confidence hai shaadi mein apne. I think that was probably one of the best scenes. Mujhe karne mein bhi bahut maza aa raha tha. I think for me, the memorable scene that I will always cherish and take back with me is a time towards the end of the film when after shaving his own head, which is also there, actual shot is there in the film. The next scene that was there was
with the bhajan, playing Vaishnava janato, and I was given 1 hour to completely shave off my head, change my clothes into the white mundi and half kurta, and come back for the next scene. और जब मैं तैयार होके उस मेकअप वैन से बाहर निकला, तो जो 200 लोगों का जो यूनिट था, there was a sudden silence, एक चुप्पी सी छा गई थी. Because it wasn't Rajat Kapoor who came out of that van. and nobody understood what happened in that moment. I came down the steps, और खुद ब खुद मेरे कदम जो next shot का mark था, वहीं पर चलते चले गए. मैं अपनी जगह पर बैठ गया, किसी ने कुछ नहीं कहा, वो साउंड ट्रैक शुरू हो गया, कैमरा स्टार्टेड रोलिंग, पता नहीं मैं कहां से मेरे आंखों से आंसू टपकने लगे, और वो शॉट आज भी फिल्म में है. और हम सबका यही कहना है, वो कुछ पलों के लिए, कुछ क्षण के लिए, यू ट्रांसेंडेड टू अनदर, आई थिंक द महात्मा फ्रॉम समवेयर मस्ट हैव कम इनटू मी and blessed us all. I remember I was main to mere kuch hansi mazak chal raha tha. I was talking to you know, Surya and Govinda and everyone, hum log gappe maar rahe the wahan pe, and then suddenly there was this hush, and I turned to look, and Rajat Kapoor was coming down from his van, and I maine pehle profile dekha unka, to maine kaha Rajat hai to itna chup kyun ho gaye sare, and then Rajat turned to look at me. And I remember my jaw fell open when I saw the look in his eyes. It was, he was somewhere else, and I kept following him throughout. I just kept looking at him, and after that, I don't think anybody needed to act after that. We were just reacting to Rajat after that. Okay, ma'am. So, ab Charu ma'am ne aapse question kiya hai, Pallavi ji. हाँ जी. Your wow moment in this film. My what moment? Wow moment. Wow. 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 Wow moment. Wow moment. Wow, wow moment. Moment. My God. This happened. मतलब जो फातिमा मीर जो थी हमारी राइटर जो थी जिनकी बुक अप्रेंटिसशिप ऑफ महात्मा जिसपे ये फिल्म बनी है, उन्होंने जब मुझे पहली बार देखा तो मेरे तब छोटे बाल थे, कुछ फ्रिंजेस कटे हुए थे, आई वाज वेयरिंग जीन्स और कुछ दुबली पतली थी मैं एकदम. क्या वो दिन थे. तो शी लुक्ड एट मी एंड शी सेड, श्याम व्हाट इज दिस गर्ल प्लेइंग. सो श्याम बाबू सेड दैट शी इज प्लेइंग कस्तूरबा, एंड शी लुक्ड एट मी, लुक्ड बैक एट हिम, एंड शी सेड नो नो, बट शी डजंट लुक लाइक कस्तूरबा फ्रॉम एनी एंगल. और मैंने कहा गई काम से, अब मुझे ये लोग शायद साउथ अफ्रीका से ऐसे ही वापस भेज देंगे बिना काम के. एंड श्याम बाबू वाज लाइक हिज यूजुअल जोवियल सेल्फ, ही वाज लाइक जस्ट वेट टिल यू सी हर इन एक्शन, ऐसे करके वो निकल गए. एंड फातिमा मीर वाज लाइक रियली अपसेट के उनके बुक का श्याम बेनेगल पता नहीं क्या कर रहे हैं, किसको कास्ट कर लिया है ये. उसके बाद मैं तैयार होके आ गई, और मुझे बोला गया था अपना मेकअप खुद ही करो, क्योंकि वो जम नहीं पा रहा था वहां पे. ये जो विक्रम गायकवाड़ थे वो पर्सनल मेकअप में रजत बिजी विद मी, कॉन्स्टेंटली बिजी थे, एंड ही हैड नो टाइम फॉर मी. और वहां के जो मेकअप आर्टिस्ट थे उनको या तो व्हाइट या तो ब्लैक, इन्हीं दो स्किन टोन्स की आदत थी. तो जैसे ही मेरे मुंह पे मेकअप लगा, मैं कुछ अजीब सी ग्रे चेहरा दिखने लगा मेरा. सो अशोक मेहता वॉज अ कैमरा मैन, ही जस्ट केम टू द वैन एंड ही सेड, तुझे आता है ना मेकअप करना, तू खुद कर, इनको मत करने दे, खुद कर. सो देन आई डिड माय ओन मेकअप, आई डिड माय ओन हेयर, मैंने वो साड़ी वाड़ी पहनी, और मैं जब आई सेट पे, हम लोग शॉट दे रहे थे, एंड देन सडनली फातिमा मीर कम्स टू द सेट एंड ही सेज बट यू आर कस्तूरबा, ऐसा मुझे कहने लगी. तो मैंने कहा वेल या, तो फिर देन शी सेड मैंने तुमको जीन्स में देखा, मुझे समझ में नहीं आया. तो हम लोग रियल लाइफ में बहुत अलग होते हैं, एक बार उस किरदार में चले जाते हैं तो वो अलग हो जाता है थोड़ा. तो आई थिंक अगर वो राइटर का मुझे अगर वो अप्रूवल मिल गया, सो इससे बड़ी वाव मोमेंट दूसरी नहीं. वाव रियली. रजत जी आपसे क्वेश्चन है चारू जी का, शेयर योर एक्सपीरियंस फ्रॉम मेकिंग ऑफ द महात्मा टू बिकमिंग अ महात्मा.
मैं तो महात्मा नहीं हूँ. I only participated in making of the महात्मा. मैं महात्मा कैसे बन सकता हूँ? ये तो नामुमकिन है. तो ये questions, ये जो question है ये शायद बैठता ही नहीं है मेरे लिए. हम महात्मा नहीं बन सकते भाई. That one moment you were in South Africa when you for that वो कुछ पल जो थे, वो जो कुछ क्षण थे, I think he, I was part of him and he was part of me and I think blessed us all and so those were the only few moments where I actually became the master. So ab sir hamare paas time ko kam dekhte ho, main kuch live questions hamare paas aur aaye hain beech mein, main unme se aapko ek question likh deta hu. Ji Rajit sir, you have been a part of a film on Gandhi and a film on Netaji. They had a lot of political difference. Having looked at both of their perspective, what is your personal take on it? I actually don't have a personal take on it because honestly, there are two different people with two different ideologies. And as an actor, we try to do justice to the character we are playing. And we don't bring in our personal likes, dislikes, prejudices or feelings into that character. True. You're not supposed to. Yeah, that's not our job. Ab next question. Main sir ek last question aapse karunga to tumhare paas time 4 बजे तक का है सर. जी. Did you outlook change after doing this legendary roles and how? That's to both of us. सुन पाया सर आपने? Yes sir, both of us. Pallavi. You know, actually, I will say that this is a continuous process. हमको जो भी किरदार मिलते हैं वो कहीं ना कहीं कुछ असर हम पर करते रहते हैं. एक किरदार को पकड़ के ये कहना कि हाँ इसने मेरी लाइफ में बहुत कंट्रीब्यूट किया है और मुझे एक लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस मिला है, ऐसा मेरे साथ तो अभी तक किसी भी कैरेक्टर को लेके नहीं हुआ, चाहे वो कस्तूरबा की कैरेक्टर क्यों ना हो. लेकिन शुरू से अभी तक जो मैंने काम किया है उसमें से जो मैंने उन किरदारों से जो सीखा है, जो समझा है, जो जाना है, उसका असर कहीं ना कहीं आपकी निजी जिंदगी में आपके सोच विचारों पर पड़ता ही है. तो विथ एवरी प्रोजेक्ट दैट यू डू when you enact characters, I think you're also evolving as people. तो ये जो पूरी हमारी जर्नी है, मुझे ऐसा लगता है that's a sum total of all the work that we've done in the past, because each work has contributed a little to, you know, personality development, personality building. Yeah, yeah, yeah. But no, I wouldn't say that Kasturba Gandhi ka kirdar nibhane ke baad main bahut badal gayi. Nahin, maine bahut sari cheeze jaani unke bare mein, bahut sari cheeze hamari Indian values ke bare mein mujhe samajh mein aayi, lekin wohi leke main aage nahi badhi. There was a lot more to learn in life. I was only 24 25 at time. I totally agree with Pallavi, but on a specific influence and how it changed me, I have to admit that I began to understand why it is important to be the change that you want to see, and then to practice that, you know, became easier for me because of having played that role. You know, and one direct I think change was that yes, I as I mentioned earlier, I did become stubborn, almost rigid in my way of thinking, but not in a negative way, in a positive way. If I made up my mind about something, then I know that I will follow my instincts and I will see it to the end and believe in that particular thought or action. And finally, to the both of you, what are your views on Speak McKay? I'm very happy to be part of Speak McKay.
And I think, yes, you know, reaching out to the youth, because finally they are tomorrow. We are today, but they are tomorrow. And we have to build a strong tomorrow. And that can only come through our students, through our children. And that is what Speak McKay is attempting to do. And hats off to all of you. It's always wonderful to be associated with Speak McKay. And especially during this time, you know, when everyone has had it with Netflix and Amazon shows and movies, and everyone is just waiting for the lockdown to end. At a time like this, if you're going to, you know, come online and have discussions like these, we are definitely going to bring a lot of positivity in the, you know, in the society. And I'm sure the younger generation can get a perspective by just listening to people. I wish as I was growing, there was social media. You know, we could have learned so much more. But nonetheless, it's the generation next who's going to benefit. So please keep doing shows like these. Please keep getting good people who can, you know, contribute to the society at large. And I hope and pray that all the young people keep watching good content and, you know, grow as beautiful citizens. Thank you, ma'am. Thank you, Rajit ji and Pallavi ji. आपने अपना अमूल्य समय हमारे साथ साझा किया और अपना विचार हमें दिया. हम आपसे ऐसे ही सहयोग की आगे भी कामना करते रहेंगे. Thank you. Namaste. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, Nikhil. Thank you. Namaste. Thank you.